दोस्तों इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो को देख के तो मैं चौंक ही गया था, क्योंकि यहाँ पे एक बतख शांति से अपना बैठा हुआ है, लेकिन अचानक से उसका सर धड़ से गायब हो जाता है, जो देख के आपको समझ ही आ रहा होगा। लेकिन क्यों? असल में ये काम है इस बाज की, जिसका ये शिकार बना है। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पेरेग्रीन फैल्कन की, जो बाज के प्रजाति में सबसे तेज उड़ने वाली बाज है। इसका उड़ने का टॉप स्पीड है 390 किलोमीटर पर आवर्स। भाई साहब, क्योंकि इसका शिकार करने का तरीका ही कुछ मजेदार है, क्योंकि सबसे पहले ये अपने शिकार को गौर से देखता है, उसके बाद 320 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उसके तरफ उड़ के जाता है और उसको घायल कर देता है। जैसे कि इस वीडियोस में देख के आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से ये शिकार कर रहा है। लेकिन भाई ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया? सीधा सरी लेके उड़ गया ये।